अमित बढ़िया आना चाहिए भाई, आज तक का सबसे बढ़िया, बिल्कुल ध्यान से करिए। सारा फोकस भाई उंगलियों के नीचे, क्या दब रहा है, कितना दब रहा है, हर एक की प्रेशर महसूस करो आप। जितना कीपैड से जुड़ोगे उतना सीख पाओगे। कीपैड में भाई कम से कम देखना आपने, बिना देखे। उंगलियां उठाया कर भाई, मुंह से बोलना भाई, साथ साथ बोल नहीं रहे आप। उंगलियां सारे उठ के चलनी चाहिए भाई। प्लीज लगा लो, साइड में रखा है। ठीक है भाई, करते रहो।